अगर आपकी मुर्गियां अचानक कमजोर हो रही हैं और दस्त लग रहे हैं, तो होशियार, ये एंटेराइटिस हो सकता है। एंटेराइटिस यानी आंतों की जख्म मुर्गियों में आंतों की खतरनाक बीमारी है जो खराब फीड, गंदे पानी और जरासीम की वजह से होती है। इस बीमारी में मुर्गी सुस्त हो जाती है, भूख कम हो जाती है, दस्त आते हैं, वजन तेजी से कम होता है, पर बेजान हो जाते हैं और बाज़ औक़ात पाखाने में खून भी आ सकता है। अगर बरवक्त इलाज ना किया जाए तो बीमारी पूरे फ्लॉक में फैल सकती है। साफ सफाई और बरवक्त इलाज ही असल हिफाजत है।